आज हमारे आए हैं यहाँ मुक्तेश्वर भालूघाट झरने वाटरफॉल पे। ये देखिए कि हम अभी पहुँचे आधे रास्ते पे भालूघाट झरने के। ये देखो कितना अच्छा अच्छा व्यू है यहाँ का। नाली की फोटो क्यों ले रही हो? तो बिंदु तो फेरी हुआ था, उसको हमें छोड़ दे। आगे कहाँ के रहेगी क्यों नहीं है? इधर से जवान आगे। तो यहाँ कुछ खाएंगे आप।